सत श्री अकाल, मैं हरमीत सिंह दैनिक सवेरा टीवी तो। अज असी पहुँच चुके हैं अमृतसर के विच ते असी अज गल करांगे उस स्पैशल जगह की जिसका नाम है ज्ञानी टी स्टॉल। असी उत्थे जाके चाह पियांगे ते गल करांगे। हुण असी जा रहे हैं मैं ते मेरा कैमरामैन मुकेश बावा, करदे हां जी गलबात। सत श्री अकाल, अज्ज असीं गल करांगे ज्ञानी जी दे नाल। सत श्री अकाल ज्ञानी जी, तुहाडा बहुत बहुत शुक्रिया साडे नाल गल करन दे लई। असीं अज्ज गल करांगे तुहाडी ये दुकान जिहड़ी हैगी है ज्ञानी टी स्टॉल, किन्नी कु पुरानी है? सर सा ज्ञानी टी स्टॉल 18 साल साडा लाहौर च काम रहा, दादा जी दा और पिता जी दा। उस तो बाद 18 साल तो बाद आजादी तो फिर पंजाब आ गए हैं। पंजाब च आ गए सानू 60 साल हो गए बैठे, 60 साल की दुकान चल रही है। और बड़ी गुरु रामदास जी मेहर कृपा। सो इतने किन्ने तो लैके किन्ने बजे तक तुहाडी दुकान पूरी चलती है? देखो जी, सवेरे 5 बजे तो लैके रात 8 बजे तक। तो पूरे लोग आनंद माणते हैं तुहाडी चाह का, दूरों दूरों आके भी किन्ने किन्ने हस्तियां तुहाडे कोल आके चाह पी चुकिया ने। साडे कोल महाराज का नाम नहीं लैन आना, तकरीबन बहुत सारिया हस्तियां चाह पी गई। रणधीर कपूर भी, अपना दलजीत सिंह भी, सिद्धू भाजी भी, हाँ जी अमिताभ बच्चन की नौ भी चाह पी गई है। और तो चलो हस्तियां तो बड़िया, जिन्ना मर्जी ना ले लो। तो अड़ी आप दुकान की गल करिए ज्ञानी टी स्टॉल की, इतने रोज़ की किन्नी क प्रोडक्शन आ, मतलब किन्ने कप चाह दे तुहाडे च लगदे आ? बारे कुछ नहीं कहा जा सकता, मतलब अणगिणत तुहाडी चाह विकदी है। गुरु रामदास जी मेहर कृपा, रोटी पानी मिली जाता, वधिया कारोबार चली जाता, बच्चे काम करते हैं जिहड़े, वह भी मौज मारते। ਤੁਹਾਡੀ ਇਹ ਦੁਕਾਨ ਦੀ ਮਤਲਬ ਇੰਨੀ ਸ਼ੋਭਾ ਆ, ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਲੋਕ ਚਾਹ ਪੀਣ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਜਾਂ ਸਵੇਰੇ ਸੈਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲੋਕ ਚਾਹ ਪੀਣ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਪੱਕੇ ਕਸਟਮਰ ਨੇ ਆ, ਮਤਲਬ ਡੇਲੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਉਣਾ ਜਾਂ ਹਰ ਵਾਰੀ ਕੋਈ ਨਵੇਂ ਵੀ ਆਉਂਦੇ? ਨਹੀਂ ਜੀ, ਦੁਨੀਆ ਬਾਹਰੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਕੋਈ ਐਸੀ ਕੰਟਰੀ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥੇ ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਦਾ ਨਾਂ ਨਾ ਲਿਖਿਓ। ਬਾਕੀ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸਦਕਾ ਉਹ ਸਭ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦੀ ਮਿਹਰ ਕਰਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਦਕਾ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦਾ। ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਾਹ ਦੇ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ ਹੈਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਚਾਹ ਬਣਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਚਾਹ ਵੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦੀ ਬਣੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਬਾਬਾ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਪਾਠ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਦਾ, ਬਾਬਾ ਮਹਾਰਾਜ ਆਪੇ ਚਲਾਈ ਜਾਂਦੇ। ਹੁਣ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਲੋਕਡਾਊਨ ਸੀਗਾ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਫਰਕ ਪਿਆ, ਜਾਂ ਕਸਟਮਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰਦੇ ਸੀ? ਫਰਕ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਫੀਲ ਕਰਦੀ ਸੀ ਵੀ ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਆਓ ਚਾਹ ਕਚੌੜੀ ਖਵਾਓ, ਕਦੋਂ ਖਵਾਓਗੇ? ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਉਹ ਦਿਨ ਆਏਗਾ ਜਿਸ ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਯਾਰਾਂ ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਆਓਗੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੌਣਕ ਲੱਗੇ, ਉਹ ਦਿਨ ਆ ਜਾਏਗਾ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਮਿਹਰ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨ। ਗਿਆਨੀ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਆਖਰੀ ਸਵਾਲ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਚਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਖਾਣ ਪੀਣ ਵਾਲੀਆਂ, ਉਹ ਕੀ ਨੇ ਅਤੇ ਕਿੰਨੀ ਕਿੰਨੀ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ? ਕਚੌਰੀ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਪਨੀਰ ਦੇ ਪਕੌੜੇ ਹੈ, ਸਮੋਸੇ ਹੈ, ਗੁਲਾਬ ਜਾਮਣ ਹੈ, ਆਮਲੇਟ ਹੈ, ਬ੍ਰੈਡ ਮੱਖਣ ਹੈ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਖਵਾਓਗੇ ਆਪਣੇ ਖਾਤੇ 'ਚੋਂ? ਖਵਾਉਂਦੇ ਆਪਣੀ ਗਰਮ ਗਰਮ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੀ ਸਪੈਸ਼ਲ ਕਚੌਰੀ। ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਵੀ ਲਓਗੇ? ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਪੈਸੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦੀ ਮਿਹਰ ਕਿਰਪਾ। ਹੋਰ ਤੁਹਾਡਾ, ਬਾਕੀ ਸਾਡੀ ਆਡੀਅੰਸ ਨੂੰ ਜੋ ਦਰਸ਼ਕ ਦੇਖਦੇ ਪਏ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਤੁਹਾਡੀ ਟੀ ਸਟੋਲ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰੋਗੇ, ਕੀ ਸੁਨੇਹਾ ਦਿਓਗੇ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਮਿਹਰ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲਈ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਗਿਆਨੀ ਟੀ ਸਟੋਲ। ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ 20 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਲਾਹੌਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਰਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਾਦਾ ਵੱਲੋਂ ਅਤੇ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਕੰਮ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ, ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਸਾਂਭਿਆ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਅਣਗਿਣਤ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਬਹੁਤ ਅਣਗਿਣਤ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਚਾਹ ਦੀਆਂ ਚੁਸਕੇ ਦਾ ਆਨੰਦ ਮਾਣਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਹਸਤੀ ਇੱਥੇ ਚਾਹ ਪੀ ਕੇ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਯਾਦਾਂ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਲਾ ਕੇ ਰੱਖਦੇ ਨੇ। ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਥੇ ਐਸ਼ਵਰਿਆ ਰਾਏ ਵੀ ਆ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਚਾਹ ਪੀਣ ਦੇ ਲਈ, ਕਈ ਫੋਟੋਆਂ ਨਹੀਂ ਲਾ ਸਕੇ ਅਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਬਾਕੀ ਫੋਟੋਆਂ ਜੋ ਇੱਥੇ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਹਸਤੀਆਂ ਦੀਆਂ, ਆਓ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਸਾਰੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਸਾਰੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਹਸਤੀਆਂ ਵੀ ਚਾਹ ਪੀਣ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਔਰ ਮੇਨ ਗੱਲ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੇ
साढ़े इतने सवेरे सवेरे रनिंग करते हैं लोग, रनिंग करने बाद इतने चाह जे चुस्के आनंद माणते हैं। जिन्हें भी VIP लोग ने, जिन्हें भी नॉर्मल लोग ने जो रनिंग करते हैं एक्सरसाइज करते हैं इतने आके चाह दिया चुस्के का आनंद जरूर माणते, कचौरी या ब्रैड बटर जरूर लेंगे। अज असी उन्होंने भी गल करा, पहले असं गल करा जो चाह बनती पी है वो सारी देखा चाह किमें बनती है, आओ देखते हैं। हुणे हुणे मैं तो कचौरी खाती बहुत स्वाद लगी है, हुण बाकियों तो पुछदे हां उन्हां नूं चाह ते कचौरियां जां जो भी खांदे ने नाल किवें दा लगदा है, आओ सारे नाल गलबात करदे हां। असीं हुण गल कर रहे हैं सारिआं नाल जो इत्थे चाह पींदे ने ते नाल कुछ ना कुछ खांदे ने, उन्हां नाल सारी गलबात करदे हां किवें उन्हां दा टेस्ट है, किन्ने साल तों आ रहे ने, गल करदे हां। सति श्री अकाल जी। सति श्री अकाल जी। तुहाडा नाम जाण सकदा है? हरविंदर सिंह संधू जी, अमृतसर तों। असीं जाण सकदे तुसीं ज्ञानी टी स्टॉल ते किन्ने कु पुराने हो ते चाह कदों तों पी रहे हो? असी काफ़ी सालों तो इतने सवेरे सैर तो बाद असी इतने चाह पीन आने, पहलों असी सारा ग्रुप सैर करते हैं, सैर करन तो बाद सानू एक तलब होंदी है ज्ञानी जी की चाह पीए, सो आन के इतने फिर उस तो बाद असी सारे दोस्त इतने आन के चाह पीन आने हैं, तो इस करके असी काफ़ी सालों तो जदों तो भी ज्ञानी जी का सानू असी सैर करनी शुरू होए, पहलों उस पार्क में असी सारे इकट्ठे सैर करते हैं, फिर सैर करके असी स्पैशल इतने चाह पी लाने ज्ञानी जी के टोस्ट खा लाने कचौड़ियाँ खा लाने। जो लॉकडाउन सेगा उदो दो तीन महीने घर रहे उदो चाह की बहुत याद आई होगी? बहुत, असी ईवन ज्ञानी जी की दुकान बंद भी होंगी सी लॉकडाउन के दौरान, असी कई बार कोशिश की भी ज्ञानी जी की दुकान खुली हो लॉकडाउन के असी चाह पीन आईए, पर इन्हों का लॉक वजह होने करके फिर असी घरों चाह पीते, पर ज्ञानी जी की चाह सानू सारयां बड़ी याद आती सी। अज हुण जिस तरह बरसात हुई है ते सारे शहर तो हुई नहीं, पर सानू ये तृप्ति है भी ज्ञानी जी की चाह जी है वो जरूर सानू मिल जाए। रोज़ की रूटीन बनी हुई है वॉकिंग तो बाद इतने आके चाह पीनी? पहले तो रोज़ की रूटीन सी, पर जो तक करोना वायरस है हुण असी थोड़ा करते हैं कि तीन चार दिन बाद आ जाए तो सोशल डिस्टेंस मेनटेन की जाए। अज मौसम वधिया सी, बरसात हो रही थी, फिर सारे ने डिसाइड किया कि आओ चलो चाह पी के आने, इस करके सारे असी दोबारा। अज वैसे बारिश है, चाह का मज़ा होर आता होएगा वैसे कि नहीं? बारिश चाह का मज़ा डबल हो जाता, तो जो यार दोस्तों की कंपनी होए फिर तो होर ट्रिपल हो जाता। थैंक यू सो मच गल करने लई। सीरियसली चाह तो कचौरी तो भी स्वाद आ, मतलब डबल स्वाद आ चाह का, और यहोजी चाह तुम कितने पीती भी नहीं होगी, जो भी अमृतसर आओ प्लीज़ चाह पी के दो। अज तो बरसात सी, तुम देख सकते मेरा रेनकोट वगैरह भी सारा भेजा हुआ, चाह पीने का मज़ा मैं होर ज़्यादा आया। हूँ असं चाह पी के बहर आ चुके हैं, हूँ बहरों असी गल करते हैं जो बहर के गड्डिया के बह के चाह पीते हैं, इतों आके चाह की चाह का आनंद माणते हैं, आओ असी गल करते हैं। सति श्री अकाल जी। तुहाडा नाम जान सकदा? मेरा नाम रमन बख्शी आ, मैं इतने सीनियर डिप्टी मेयर अमृतसर। क्या बात है, तुम देख सकते हो सीनियर डिप्टी मेयर अमृतसर के इतने चाह पीन आते हैं, तुम डेली चाह पीन आते हो? हाँ जी, कई सालों तो आने जी, जी ज्ञानी की दुकान है, ये लाइफ लाइन है अमृतसर की। शहर बारे कल शहर च की होया, कि दुवाला निकलिया, किन्ने प्रॉफिट कमाया, किन्ने का घरेलू झगड़ा आया, टोटल शहर की जानकारी, क्योंकि लगभग सारे शहर चो इतने बंदे आते, शहर का ट्रेंड जोड़ा आ घट्टो घट्ट शाम को ज्ञानी की दुकान तो सवेरे पता लग जाता, तो सानू घट्टो घट्ट जो अं कॉलेज पढ़ते खेडते है उदों भी इतने आने उदों तो लगातार आ रहे हैं। क्या बात है, मैं तुम्हें बहुत काफ़ी साल हो चुके इतने आते हैं, तो इतों की चाह के स्वाद बारे या इतों के खाण बारे की कहना? देखो ट्रडिशनल अमृतसर का खाना आ, अमृतसर की चाह आ, ज्ञानी जी की भी तीसरी पीढ़ी आ, ये नाल वेख के कई ने होर दुकाना भी बनाईया, पर गल जी ज्ञानी की चाह का स्वाद आ वो दुनिया च मशहूर आ, दुनिया का कोई लीडर हो भी इतने आता, कोई समाज सेवी हो, जिन्हें अमृतसर आना जिथे उन्हें बार्डर वेखना, जिथे हरिमंदर साहब दर्शन करने, जिथे भरावान के ढाबे से जाना आ, वो उन्होंने ज्ञानी को चाह पीने में जरूर आना। और अच्छ बारिश का मौसम भी सी, बारिश के मौसम के चाह का स्वाद सोने से सुहागा हो गया थोड़े सामने, वो आना भी सोने से सुहागा हो गया, पर यह भी साडा रोज़ का रूटीन आ, असी सवेरे जोड़ा एक घंटा अपने आप को रीफ्रैश करने के लिए लगातार इतने रोज़ आने, पुराने सज्जन मित्र मिल जाते, शहर बारे विचार वटांदरा हो जाता। बहुत बहुत शुक्रिया सा गल करने, थैंक यू जी। हमने असी गल की डिप्टी मेयर अमृतसर के,
उन्होंने दस्सिया कि असी काफ़ी सालों तो इतने आने तो सारा ग्रुप इतने आके गल्लां बातें करता है तो इतने आके सानू सारी खबर मिलती है कि की हो रहा शहर के चलना है और सारी डिस्कस इतने होंगी है। मतलब ये बहुत बड़ा हब आ अमृतसर के ज्ञानी टी स्टॉल का, इतने सारे लोग चाह पीते हैं, समाज सेवक हो या एक्टर्स हो या पोलीटिशनस हो, सानू बहुत चंगा लगे इतने आके चाह पी के। और तुम भी जरूर एक बार इतों की चाह टेस्ट जरूर करो, सानू तो बहुत मज़ा आया। तो हूँ फिर मिलते हैं एक नवी जगह पर नवी पेशकश के नाल। तुहानू साडी पेशकश किवें लगी अपने कमेंट सानू कमेंट बॉक्स के जरूर भेजना। तद तक के लिए मैनू हरमीत सिंह नू दिओ इजाजत, तुहाडा बहुत बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू सो मच। क्या है परेशान, क्या आपकी समस्या का हल नहीं हो पा रहा, तो निराश ना हो। 17 बार गोल्ड मेडलिस्ट मी आर रफीक मोहम्मद, जिनके पास है आपकी हर समस्या का हल, चाहे वो बिजनेस से रिलेटेड हो या फिर हो करियर से रिलेटेड या फिर हो लव रिलेशनशिप। आपकी समस्या का हल होगा 31 घंटों में, फिर देर किस बात की। स्क्रीन पे दिए गए नंबर्स के ऊपर कॉल करो और अपनी समस्या का हल जल्द से जल्द पाए। देश दुनिया की हर बड़ी खबर के लिए हुने डाउनलोड करो नंबर 1 न्यूज ऐप दैनिक सवेरा टाइम्स।